साम्राज्य सामान्यांचा असामान्य आवाज एम आय एमने तेलंगणा राज्यात ट्रेलर दाखवला महाराष्ट्र राज्यात संपूर्ण पिक्चर दाखवू फारुख शाब्दी तेलंगणा मध्य प्रदेश राजस्थान आणि छत्तीसगड राज्याच्या निवडणूक निकालाचे पडसाद देश देशभरात दिसून आले आहे लोकसभा निवडणुका होण्याअगोदर भाजपने लिटमस टेस्ट करून दाखवत तीन राज्यात एक हाती सत्ता घेतली आहे तेलंगणा राज्यात एम आय एमने सात जागावर विजय झाल्याचा आनंद सोलापुरात एम आय एम पक्षाच्या वतीने साजरा करण्यात आला रविवारी सायंकाळी सात वाजण्याच्या सुमारास किडवाई चौक येथे हा विजय जल्लोष साजरा केला नसीम खलिफा वाहिदा भंडाले अजहर हुंडेकरी कोमारू सय्यद मोहसिन मैदर्गीकर राजा बागवान सलमा सय्यद अनिसा टोका इक्बाल पठान जुबेर शेख अली शेर पटेल नसीमा कुरेशी शुएब चौधरी अजहर कोरबू याकूब शेख मुन्ना शेख सत्तार पैलवान जहीर सय्यद आदी पदाधिकाऱ्यांनी व कार्यकर्त्यांनी फटाके उडवून एकमेकाच्या तोंडात गोड लाडू भरून एम आय एमचा सा, विजयोत्सव साजरा केला तेलंगणा राज्याप्रमाणे आगामी काळात महाराष्ट्र राज्यात आणि सोलापुरात एम आय एम पक्ष मोठा विजय प्राप्त करेल असा विश्वास फारुख शाब्दी यांनी व्यक्त केला तेलंगणा राज्यात एम आय एमने फक्त ट्रेलर दाखवला आहे महाराष्ट्र राज्यात एम आय एम संपूर्ण पिक्चर दाखवणार असा विश्वास सोलापूर शहर आणि जिल्ह्याचे प्रमुख फारुख शाब्दी यांनी व्यक्त केला आहे मात्र तीन राज्यात भाजपने सत्ता प्राप्त केली आहे हे चिंत्या करण्यासारखं आहे कारण भाजप जातीयवादाला खतपाणी घालणारा पक्ष आहे काँग्रेस असो किंवा इतर कोणताही पक्ष असो सर्वजण भाजपाला रोखण्याचा प्रयत्न करत आहेत त्यामुळे जनतेने चिंता करावी हुई ही फारूक शब्दी यानि भीती व्यक्त के लिए भविष्य तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि मैं ज्योतिष नहीं हूँ लेकिन मैं तमाम लोगों को ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि जो आज रिजल्ट तेलंगाना में एम एम पार्टी के आए हैं मैं ये बोलना चाहूँगा ये तो सिर्फ एक ट्रेलर था महाराष्ट्र में अभी पिक्चर बाकी है और वो पिक्चर सुपर हिट होने वाली है आ, तेलंगाना मतला, निकाल महाराष्ट्र तो में फर्क पड़े तेलंगाना का निकाला नहीं तो। देखिए तेलंगाना का निकाल ही नहीं पूरे जो आज चार राज्यों के इलेक्शन थे उसका जो निकाला है वो चिंताजनक है मैं ये समझूंगा कि चिंता का विषय है क्योंकि चार में से तीन स्टेट में बीजेपी ने एक कम्प्लीट स्वीप ऑफ की है वन साइड सत्ता उनको मिली है और तेलंगाना में कांग्रेस को जो सत्ता मिली है वो करीब करीब मतलब जो भी नज़दीक से मिली है उनको इतनी थंपिंग विक्ट्री नहीं है तो ये एक चिंता का विषय है क्योंकि कांग्रेस के साथ साथ हम लोग की भी यही मांग है हम लोग भी यही चाहते हैं कि, कि किसी भी तरीके से भाजपा को रोका जाए जो आज तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है नफरत फैलाने की राजनीति कर रही है तो मैं ये चाहूँगा कि लोग ये समझे और इसको चिंता का विषय समझे और आने वाले इलेक्शन में सोच समझ के मतदान करें क्या बढ़ता तुम्हारा कारण ना तीन राज्य में भाजपा नहीं नहीं देखिए आपने बहुत अच्छा सवाल किए कि मैं तो ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि एक राज्य में कम से कम कांग्रेस की सत्ता बन गई अदरवाइज ये ई घोटाले के ई के ऊपर इसका वो करते मेरी यही मांग है स्टार्ट से कि जैसे कि लोग बोलते हैं आई एम कहीं इलेक्शन लड़ती है तो बीजेपी को फायदा होता है मध्य प्रदेश में कहाँ एम एम थी राजस्थान में कहाँ एम आई एम थी छत्तीसगढ़ में कहाँ एम आई एम थी लेकिन वहाँ पर कांग्रेस को एकदम करारी हार मिली है और बीजेपी जीत गई है सिर्फ और वही राज्य में जहाँ पर एम आई एम ने अपनी ताकत से लड़ी वहाँ पर कांग्रेस को जीत हासिल हुई है तो ये ये कांग्रेस को चिंता करना चाहिए कि और उनकी जो हार की वजह आ, ये ये नहीं कि ईवीएम पर कभी ठीकरा फोड़ दिए कभी एम के लोगों पर ठीकरा फोड़ दिए इसके बजाय ये लोग चिंता करें कि हम लोग उनके हारने की वजह क्या है उसका एनालाइज करें तो मैं समझता हूँ कि आने वाले इलेक्शन में शायद उनकी जीत सोलापुर एम कसी वाटसल करना था तेलंगाना एक लेटमस्ट टेस्ट समोर आता सोलापुर कोर्चा बांधनी सोलापुर में एम ब्रेक फेल हो गई थी अब किसी के रुकाए से रुकने वाली नहीं है और आने वाले 2024 का रिजल्ट मैं आज ही आपको बताता हूँ अगर इन अल्लाह चाहेगा तो सोलापुर में एमआईएम का खाता खुलेगा सर इन